कार्यक्रम में आज हम मौजूद हैं राजधानी के इंडिया इस्लामिक कल्चर सेंटर में, जहाँ पर ये संगीत का एक कार्यक्रम चल रहा है। बहुत से कलाकार मौजूद हैं, उन्हीं में से जूनियर मोहम्मद रफ़ी के नाम से जाने जाने वाले गुलशन प्रजापति जी हमारे साथ हैं। गुलशन जी, रूबरू कार्यक्रम में आपका स्वागत है। थैंक यू सर, थैंक यू। मैं भी आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। रूबरू का बहुत बहुत थैंक यू करता हूँ मैं भी। आपको लोग जूनियर मोहम्मद रफ़ी नाम से जानते हैं और वास्तव में आप इतना अच्छा गाते हैं, ये लोगों की तालियों की गड़गड़ाहट इस बात की गवाह होती है। तब कहाँ सीखा आपने? सर मेरे अंकल जी हैं हमारे, सुरेश शर्मा जी। आप आ जाओ सुरेश जी, इधर आ जाओ। हमारे बाप दर्जे, उन्होंने मुझे बेटे का प्यार दिया उन्होंने, और मुझे इस लाइन में, म्यूजिक की लाइन में लाने वाले यही हैं। तो तभी थोड़ा लेट हो गया मैं, क्योंकि इन्होंने मेरी आवाज़ सुनी और उसके बाद इन्होंने थोड़ी सी मेहनत करके मुझे चक्कर में, मतलब म्यूजिक की लाइन में मुझे लेकर आए। तो मैं सबसे पहले तो उनका धन्यवाद करूँगा। हमारा भी प्रणाम है आपके गुरुजी को, बहुत बहुत आपको धन्यवाद गुरुजी। आपका जो ये सिंगिंग लाइन में आने के पीछे, सिंगिंग लाइन एक आपका पैशन है या इसे एज ए कैरियर भी देखते हैं? नहीं सर, देखो अभी 2017 के बाद थोड़ा सा कैरियर में थोड़े से अब कमर्शियल काम करने लग गए हैं, वरना उससे पहले कभी सोचा नहीं था कि भी हम सिंगिंग भी करते हैं, या मतलब ऐसा एज ए सिंगर के तौर पर लोग हमें पसंद करेंगे। ये तो अंकल जी की सिर्फ इन्हीं की थोड़ी पार की नज़र थी, जो उन्होंने मुझे थोड़ा बाहर निकाला। गुरु जी, आपका शुभ नाम? मेरा नाम सुरेश शर्मा है जी। मैं एक अदना सा हूँ इंसान, और कभी जो मुफलसी में मेरे शौक़ दब गए थे, तो मैं बार बार सभी बच्चों से बोलता हूँ, इससे भी बोलता हूँ, तो वो मैंने शौक़ जो है, वो जो मेरा अपना जीवन जो था संगीत का, वो मैं इस बच्चे में देखता हूँ। और इसी के गीत, गाए हुए गीतों में मैं ये सोचता हूँ कि ये मेरा अपना जीवन जो है वो मैं खुद जी रहा हूँ। और बस ये परमात्मा की, ये उस गॉड की है, कुदरत है कि कब किसको मिलाना है और कहाँ किसको मिला करके पूरा एक प्लेटफॉर्म देना है। कोई एक टाइम था कि यही इंडिया इस्लामिक कल्चर सेंटर में हम दोनों बाप बेटे आए थे, और आ करके सिर्फ सिंगल एक गाने के लिए मन में तमन्ना थी मेरे बेटे के, कि भी हाँ भी एक हरकेश सोलंकी करके मेरा जानने वाले था, कि भी हाँ भी वो गुजारिश करें। कभी एक अंकिता पाठक का ना यहाँ शो हुआ था, तब हमारी बड़ी तमन्ना थी। तो मैंने भोलेनाथ से कहा था कि एक वक्त आएगा ऐसा कि भी हाँ भी मेरे बेटे की हसरत ऐसी पूरी होगी कि यहाँ दो शो होंगे। उसके बाद दो नाइटें मेरी रफ़ी साहब की। मैंने 31 गाने मैंने नाइट के अंदर अकेले गाने गाए हैं इसी इस्लामिक सेंटर में, लाइव बैंड में। नीरज भाई का ही बैंड था। और किन किन बड़ी स्टेज पे आप गा चुके हैं? हरीश निदान जी, सुकून क्लब। बड़ी स्टेज पर क्या है सर, कि बड़ी स्टेज पे नरेंद्र चंचल जी को कौन नहीं जानता, मलिक इवेंट्स को कोई नहीं जानता। सिंगर सितारों की खोज में मेरे बच्चा जो है वो 2 बार ताल कटोरा स्टेडियम में गा चुका है। इसमें मैं हरीश निदान जी का भी बड़ा शुक्रिया करना चाहता हूँ। उन्होंने मेरी अकेले की नाइट 6 उसमें फीमेल सिंगर और अकेला मैं ही सिंगर, और 31 गाने उन्होंने मुझसे गवाए। ये भी इनका आशीर्वाद है, और हरीश निदान जी का भी आशीर्वाद है। ये इतना बड़ा उन्होंने मेरे पे इतना बड़ा दाव खेला उन्होंने। दो मेरे प्रोग्राम पूरे मेरे अकेले के बनाए हैं इसी इस्लामिक कल्चर इसी सेंटर। और मैं हरीश निदान जी का खुद शुक्रिया अदा करता हूँ कि जिसने मेरे बच्चे को बाहर की नज़रों से देखते हुए इतने बड़े प्लेटफॉर्म पे और पहुँचाया। और आप जो हैं मान लिया, सब शुक्रगुजार मैं सभी लोगों का भी हूँ। उसके बाद विनीत चौधरी जी का भी मैं बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहता हूँ। उन्होंने भी मेरी आवाज़ सुनी, उन्होंने भी मुझे चांस, अपने प्रोग्रामों के अंदर चांस देना चालू किया। उन्होंने हर प्रोग्राम, जो भी इनका प्रोग्राम होता है उसके अंदर मुझे किसी न किसी रूप में मुझे बुला ही लेते हैं, मुझे मौका देते हैं। मैं इनका भी बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहता हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद आप दोनों गुरु और शिष्य का। ऐसे गुरु को हम भी नतमस्तक हैं आपके सामने, कि जिन्होंने आपके अंदर एक क्वालिटी को परखा और आपको सामने लाने का अपना एक बीड़ा उठाया। हमारी शुभकामनाएं आपके साथ हैं। कैमरामैन संजीव मेहता के साथ वीपी शर्मा, INS। थैंक यू।
Thank you.